ऐसे जानवर आपने कभी देखे हैं तो बताना। ब्लैक एंड वाइट। मशीन सही हो चुकी है, ये देख सकते हो। पानी जो है बाहर नहीं निकल रहा है, इसी में कुछ मिस्टेक हो गई थी। इसको थोड़ा लूज टाइट किया तो ये 3 दिनों के कपड़े एक साथ ही वॉश किए मैंने। गुड्डी ने ले जाए इसो कि घर के काम की कोई कीमत नहीं है, वो तो हमारे पर्सनली काम होते हैं तो वो हम कर सकते हैं। उसके अलावा हम क्या करते हैं वो डिपेंड करता है, वो मायने रखता है। ऐसे कम से कम इतना तो कमाओ कि वस्त्र, जो शरीर पर वस्त्र धारण करते हैं। जब मैं 15 साल की थी तब मैंने सिलाई स्टार्ट कर दी थी। तो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज का व्लॉग मैं सुबह 7 बजे से स्टार्ट कर रही हूँ, तो प्लीज़ कंटिन्यू व्लॉग में बने रहिए। ये कौन सा जानवर है, इसका नाम पता है तो ज़रूर बताना। ऐसे जानवर आपने कभी देखे हैं तो बताना। ब्लैक एंड वाइट। यहाँ पर जानवर ही जानवर है चारों ओर। तो गाइस, आज मेरे साथ इस सवा कि मेरे 4 दिन का कपड़ा पड़ा हुआ है। और यहाँ पर वॉशिंग मशीन का ये जो है रेन वाला जो बटन है, पानी नहीं निकल रहा बाहर। नहीं सॉरी, पानी निकल रहा है। अगर ये बंद है ना ये बटन, फिर भी ये पानी निकल रहा है तो बड़ी दिक्कत होगी। कल चैनल बनाया हुआ है मेरे भाई का, मामे का भाई है, तो उससे मैंने कॉल करके पूछा है तो उसने बोला कि इसको पीछे से खोलो। उसने बताया वैसा मैं करती हूँ, अगर सही हो जाएगी तो भाई का धन्यवाद है। उसका यूट्यूबर चैनल है और वो सारी मशीनें जो है घर पर बना देता है। लाइट है या नहीं वो पता नहीं, लाइट देखती हूँ एक बार। हाँ लाइट तो है। तो जैसे ये आप देख सकते हो, यहाँ पर जो बंद है ना, ये ऊपर की साइड बंद है, यहाँ पर ये चालू होता है। तो ये अभी पानी निकल जाएगा। ये मैंने इसमें पानी डाला है और वो बाहर आ गया पानी। तो मैंने पीछे से जो है इसको खोल तो लिया है। तो मैंने भाई से पूछा था तो मशीन सही हो चुकी है, ये देख सकते हो। पानी जो है बाहर नहीं निकल रहा है, यहाँ से ये बंद है। ये लूज रहनी चाहिए, जिस टाइम बटन बंद होता है ना उस टाइम ये लूज रहनी चाहिए, और जिस टाइम बटन चालू होता है पानी वाला, वो ड्रेन वाला, उस टाइम ये टाइट होनी चाहिए। तो हो गई फाइनली ठीक मशीन। तो आई एम सो हैप्पी। तो कपड़े सारे धुल चुके हैं, इतने यहाँ पर सुखा दिए और इतने ये बाहर सुखा के आऊँगी। और मशीन को वापस छाँव में खड़ा कर दिया क्योंकि यहाँ पर धूप है। तो यहाँ पर साफ करके वापस, तो आधा अंदर सुखा दिया और आधा बाहर सुखा दिया। 3 दिनों के कपड़े एक साथ ही वॉश किए मैंने। ये ना ये बहुत ख़राब है, जब भी इसको चारा डालती हूँ ना ये इस तरह कर देता है। तो पानी ले रहा हूँ था कहीं करे जल्दी। आज मासी गई मार्केट और लेके आई है जलजीरा और एक इसू के ये लेके आई है पजामा। ट्राउजर बोलते हैं इसको। अभी हम पजामा कहते हैं। ओए ओए। हम पजामा कहते हैं इसको। और एक कुरकुरो, इसमें क्या निकली, ये वाली रिंग। हाँ। बड़ी खुश हो रही है पहन के। मेरा जलजीरा यहाँ पर पड़ा है और यहाँ पर चल रही स्टिचिंग। तो इसू अब कर रही है होमवर्क, और इसू से एक सवाल पूछती हूँ मैं। तो होमवर्क मैं 50 बार बोलती हूँ तब करती है, इसका क्या कारण है? ये राज किसी को नहीं बता सकती। क्यों? पढ़ाई अच्छी नहीं लगती, बात ये है ना ये तो राज है। ये राज है ना। स्कूल जाना भी अच्छा नहीं लगता। हाँ। हमेशा के लिए स्कूल छुड़ा दूँ तो हाँ। फट से कहीं करी तू पर मजा करूँ। राइटिंग दिखा। राइटिंग है ना, बटिंग गंजा गंजा धरकन बैठ और बैठ ही मारकन बैठ और सो जा। यहाँ पर मेरी जेठूती घर आई थी तो सबसे मुश्किल काम मैंने इनको दे दिया, प्लीज़ कपड़े तो समेट दो। तो मैं थोड़ी बीमार चल रही हूँ, अभी बज रही है 9 और मैं खा रही हूँ खाना। ये है गाय का दूध और गेहूँ की रोटी। तो अभी बज रही है 9:30 और गुड्डी और इसू सो चुकी है, उनको आ गई है नींद।
मैंने घर का काम निपटा लिया है सारा, और अभी मैं वीडियो एडिट करूँगी और उसके बाद सोऊंगी। और मैं बता देती हूँ, आज मैंने दिन में बहुत ही अच्छी एक वीडियो देखी। आचार्य प्रशांत जी मेरे फेवरेट है, तो मैं उनको सुनती रहती हूँ। दिन में एक वीडियो तो मैं उनकी देखती ही हूँ, टाइम मिलता है तो आज मैंने उनकी एक वीडियो देखी थी, वो स्क्रीन पर मैं लगा दूँगी कौन सी वीडियो थी। कि लड़कियों को लोग क्यों पढ़ाते हैं। लड़कियों को लोग लगभग, ऐसा नहीं कि सारे लोग ही ऐसा करते हैं, लेकिन लगभग लोग लड़कियों को इसलिए पढ़ाते हैं ताकि उनको अच्छा घर मिल सके, अच्छा वर मिल सके। तो प्लीज़ लड़कियों, आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी कि आप इसलिए पढ़ाई मत करो कि आपको अच्छा वर मिल सके, अच्छा घर मिल सके। आपको इसलिए पढ़ाई करनी है, आपको अपने आप पर आत्मनिर्भर बनना है, किसी पर डिपेंड होकर अपनी ज़िंदगी को नहीं जीना है। जो लड़कियां, जो लेडीज़ देख रही है, लेकिन लड़कियों को मेहनत करना नहीं पड़ता, मतलब उनको मेहनत के बिना ही सब कुछ मिल जाता है, तो वो मेहनत करती नहीं है। लड़कियां बहुत कम मेहनत करती है, मैंने देखा है, मेरे आसपास लोग देखा है, मैंने आसपास जो माहौल है वो भी देखा है, और बहुत जगह मैंने देखा है। घर का काम कोई बड़ा काम नहीं है। आप अगर घर में आप काम वाली बाई रखते हो तो उसको आप कितना पैसा देते हो? मंथली 2000, 3000, 4000, 5000, इससे ज़्यादा उनको पेमेंट नहीं दी जाती है। तो घर के काम की क्या कीमत है, वो आचार्य प्रशांत जी बताते हैं कि घर के काम की कोई कीमत नहीं है, वो तो हमारे पर्सनली काम होते हैं, तो वो हम कर सकते हैं। उसके अलावा हम क्या करते हैं वो डिपेंड करता है, वो मायने रखता है। आपका जो भी सपना है उसको पूरा करने में मेहनत कीजिए। मेहनत के बिना दूसरा आपका कोई सपना पूरा करने वाला नहीं है, चाहे भाई हो, बहन हो, पिता हो, या फिर हस्बैंड हो, कोई भी हो। आपका जो सपना है वो आपको ही पूरा करना पड़ेगा। इसलिए किसी पर डिपेंड होकर अपनी लाइफ को मत गुजारो, अपने दम पर कुछ करो। और यह मत सोचो कि लोग क्या सोचेंगे, अनसक्सेसफुल हो गए तो लोग क्या सोचेंगे। तो ये सारी चीज़ें सोचकर चलोगी तो आप कभी आगे नहीं बढ़ोगी ज़िंदगी में, और कुछ शुरुआत भी नहीं कर पाओगी। शुरुआत हमेशा जीरो से होती है। तो जो भी आप ज़िंदगी में, आपका जो भी गोल है, जो भी आपकी मतलब स्किल है आपके अंदर, जो भी आपको आता है, आपकी जो भी हॉबी है, आप उस पर काम कीजिए, शुरुआत कीजिए। शुरू में बहुत सारी दिक्कतें आएगी, वो आपको पता नहीं क्या क्या सुनाएंगे, लेकिन आपको अपने गोल पर फोकस रखना है। लड़कियों, प्लीज़ आत्मनिर्भर बनो, खुद कमाओ और किसी पर डिपेंड मत रहो। मेरा तो यही मानना है। डिपेंड रहने वाली लड़कियां मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये मैं खुले आम कैमरे में बोल रही हूँ। मैं लड़कियों में या लेडीज़ के बीच में बैठती भी नहीं हूँ, क्योंकि वहाँ पर क्या बातें होती है, ये कहाँ से लिया, कितने में लिया, पैसे किसका जा रहे हैं, मेरा ये गोल है, ये मैं करना चाहती हूँ, ऐसी वैसी तो कोई बातें ही नहीं होती वहाँ पर सिर्फ कितने में लिया, किसकी फैशन चल रही है, पर वो बातें नहीं होती जिससे हमारी ग्रोथ हो, है ना, जिससे हम ज़िंदगी में आगे बढ़े। वहाँ पर वो बातें नहीं होती। फैशन की पहनना है क्या नहीं, कितने में ख़रीदा, कहाँ से ख़रीदा, इनके अलावा वहाँ पर कोई बातें नहीं होने वाली। इसलिए मैं लेडीज़ के बीच बैठती नहीं हूँ। कुछ ना कमा सको तो आचार्य प्रशांत जी क्या बोलते हैं कि अपने पैसे कम से कम इतना तो कमाओ कि वस्त्र, जो शरीर पर वस्त्र धारण करते हैं वो खुद के पैसे का हो, और जो 2 टाइम का हम खाना खाते हैं वो खुद के पैसे का खा सको, इतना तो कमा सको लड़कियों। अगर आप उनकी वीडियो नहीं देखते हो तो प्लीज़ उनकी वीडियो देखिए। उनकी बहुत सारी बुक्स है, वो पढ़िए तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और एक बार आप आत्मनिर्भर होकर देखिए, आपकी ज़िंदगी में सुकून जो मिलेगा ना आपको, वो किसी से पैसे लेकर जो खरीदते हैं ना, उससे नहीं मिलेगा। मेरा तो यही मानना है। और मैं तो बचपन से ही मतलब मेरी सोच ऐसी रही है। जब मैं 15 साल की थी तब मैंने सिलाई स्टार्ट कर दी थी, तो तब से ही मैं जो है सिलाई कर रही हूँ। कम से कम मुझे 10 साल हो गए। मैं किसी से कोई भी पैसा नहीं लेती खुद के लिए। 10 साल से मैं कमा रही हूँ, मतलब ज़्यादा नहीं कमा रही, अभी तो मैं ठीक ठाक कमा रही हूँ कि अपना मतलब पूरा गुजारा कर सकती हूँ। लेकिन शुरू में मतलब मैं खुद के खर्चे निकालती थी जब मैं 15 साल की थी, आप मानोगे नहीं, लेकिन मैं जो बोल रही हूँ वो सच है। तो चलिए व्लॉग समाप्त कर रही हूँ। और आज के व्लॉग में मैं नाम ले रही हूँ, मानवी सिंह राजपूत है। उन्होंने आज कमेंट किया था, पहली बार ही उन्होंने कमेंट किया था, लेकिन आपका कमेंट मुझे अच्छा लगा। और आपने पूछा है कि आपका कमेंट मैंने बड़ी मुश्किल से पढ़ा, यहाँ पर मैं मेंशन कर रही हूँ, आप देख लेना। तो बड़ी मुश्किल से मुझे समझ में आया था
मतलब 2 मिनट तक देखा तब जाके मुझे समझ आया। तो आपने पूछा कि आप सूट की सिलाई कितनी लेते हो, तो जो सूट मैंने अभी पहन रखा है राजपूती प्लेन सूट, उसकी मैं सिलाई लेती हूँ 200 रुपये। और जो पोशाक वगैरह होती है अस्तर वाले सूट, उनकी मैं 500 और 600 दो में रखती हूँ। जैसे कि एक जो आता है सूट राजपूती पोशाक, उसकी मंगजी निकाली हुई आती है, तो उस सूट का मैं 500 रुपये लेती हूँ। और जिनकी कलियाँ लहंगे की कलियाँ अलग अलग आती है, जॉइंट की हुई नहीं आती है, उनका मैं 600 रुपये लेती हूँ। तो ये मेरी प्राइस रहती है। और दिन में आप पूछ रहे हो कितने सूट सिल लेते हो, तो मैं बहुत ही मिक्सिंग मेरा काम चलता है। मैं अलग अलग तरीके के काफ़ी काम करती हूँ। 2 मेरे यूट्यूब चैनल है, एक सिलाई का चैनल अलग है, ब्लॉग चैनल अलग है, घर पर दुकान है अलग है, पार्लर का काम भी साथ में होता है, 2 मेरे बच्चे हैं छोटे छोटे, उनका भी काम होता है, होमवर्क भी कराना पड़ता है। और एक मेरे भैंस है, एक बकरी है, 3 उसके बच्चे हैं, तो उनका भी काम होता है। बाकी घर का काम भी होता है, पर्सनली मेरा काम भी होता है। तो काफ़ी ज़्यादा मेरा काम जो मिक्सिंग चलता है और साथ में सिलाई होती है। तो दुकान है, तो दुकान में ग्राहक भी आते हैं, तो काम काफ़ी ज़्यादा होता है। इसलिए मैं मतलब मेरा टारगेट रहता है दिन का 1 सूट सिलने का। तो काफ़ी दिन पहले मैं 1 सूट सिल पाती थी, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं 1 सूट नहीं सिल पाती हूँ। आधा सूट या आधा सूट से थोड़ा ज़्यादा ही सिल लेती हूँ। तो ये मेरी सिलाई रहती है। और मैं मतलब सारे काम जो है एक साथ चलाती हूँ। मेरा ये नहीं है कि मुझे 2 सूट सिलना है तो सिलना ही सिलना। मैं खुद के ऊपर उतना प्रेशर नहीं डालती, लेकिन मैं सिलाई करती हमेशा हूँ। तो चलिए ब्लॉग एंड कर रही हूँ, और अपना ख्याल रखिए। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मुझसे जुड़ सकते हो। आपको मेरे चैनल पर ना कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा, और मैं कोशिश करूँगी कि मेरी वजह से किसी की ज़िंदगी में बदलाव आए। मेरा टारगेट सिर्फ ये नहीं है कि पैसे कमा लो और अपना घर चला लो, दूसरों का कोई फ़ायदा हो या ना हो, लेकिन मैं यही चाहती हूँ कि लड़कियों की ज़िंदगी में कुछ बदलाव आए। और लड़के लोग भी कुछ सीखना चाहिए तो सीख सकते हैं। लड़के लोगों के लिए तो क्या ही होगा, बट फिर भी कोई लोग देखता है तो उनको जो अच्छा लगता है वो सीख सकते हैं। लेकिन लड़कियों के लिए मुझे बोलना अच्छा लगता है, क्योंकि लड़कियां जो है लाइफ जी रही वो आप सबको पता ही है। तो फ़िलहाल मैं व्लॉग एंड कर रही हूँ, काफ़ी लंबा व्लॉग हो गया है। तो यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अब इस वीडियो को लाइक और अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताना प्लीज़। तो चलिए व्लॉग एंड करें, अब मिलते हैं किसी नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।